तारीख को पुलिस अधीक्षक छतरपुर अगम जैन के द्वारा पुलिस लाइन स्थित परेड ग्राउंड पर आगामी पर्व और आयोजनों को दृष्टिगत रखते हुए शांति, सुरक्षा और कानून व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए बलवा ड्रिल का अभ्यास कराया गया। वहीं इस दौरान बलवा परेड का आयोजन भी किया गया और पुलिस अधीक्षक ने अभ्यास का निरीक्षण कर पुलिसकर्मियों को समझाइश दी। छतरपुर से जितेंद्र निगम की रिपोर्ट।